ठंडे ठंडे मौसम में चलिए बनाते हैं गर्मा गर्म देसी स्टाइल चिकन सूप। ये सूप सर्दी, खांसी, कफ में काफ़ी राहत देता है। इस सूप को हम छोटे बच्चों को भी दे सकते हैं। हाफ केजी चिकन में हमें नमक ऐड करना है स्वाद अनुसार, आधा चम्मच हल्दी, अदरक लहसुन का पेस्ट। ये अदरक लहसुन का पेस्ट घर का बना हुआ है। कुटी हुई काली मिर्च का पाउडर, इन सबको साफ हाथ से अच्छे से मिक्स करना है और मैरिनेट करके कम से कम 2 से 3 घंटे के लिए रख देना है। दो मीडियम साइज की प्याज को हमें बारीक बारीक कट कर लेना है। फ्रेश हरा धनिया हमें कट करना है। सूप के फ्लेवर को बढ़ाने के लिए हम लेंगे 2 इलायची, 4 से 5 काली मिर्च, 3 से 4 लौंग और तेज पत्ता। पैन जब अच्छी तरह से गर्म हो जाए हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा तेल, सारे खड़े मसाले, प्याज, और प्याज को भी अच्छी तरह से भून लेना है। जैसे ही प्याज अपना कलर चेंज करे हमें इसमें ऐड करना है बारीक कटा हुआ हरा धनिया और हमारा मैरिनेट किया हुआ चिकन। इसे अच्छे से मिक्स करें। जैसे ही चिकन का कलर चेंज हो जाता है हमें इसे ढककर स्लो गैस पे 5 से 10 मिनट के लिए छोड़ देना है। आप देख सकते हैं चिकन ने भी अपना पानी छोड़ दिया है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी गरम पानी। हमें इस चिकन में 2 से 3 कप गरम पानी ऐड करना है और अच्छे से इसे उबाल लेना है। सर्दी खांसी में आराम देने वाला हमारा सूप यहाँ पर रेडी है। इस सूप को आप गर्मा गर्म सर्व करें और एंजॉय करें। मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू। बाय बाय।